Welcome everyone. Today we are going to learn about sound of C. Well, C के दो साउंड होते हैं, एक होता है सॉफ्ट सी, दूसरा होता है हार्ड सी. सॉफ्ट सी को हम स एस से प्रोनाउंस करते हैं और यहाँ पर हार्ड सी को का प्रोनाउंसिएशन के की तरह होता है क. ओके, अब हमको ये जानना है कि कब हम सॉफ्ट सी को एज ए सॉफ्ट सी प्रोनाउंस करें और कब हम सी को एज ए हार्ड सी प्रोनाउंस करें. ठीक है, साउंड तो दो है, एक सॉफ्ट सी है, दूसरा हार्ड सी है. ठीक है, एक होता है स, दूसरा साउंड है क. ठीक है, अब ध्यान में रखने वाली बात यह है कि जब भी सी के फौरन बाद ई आई या वाई ये लेटर्स आए तब हम सी के साउंड को सॉफ्ट प्रोनाउंस करेंगे, जैसे सर्कल, सेलिब्रेट, सिटी, साइकिल. यहाँ पर आप देख सकते हैं सी के फौरन बाद आई, ई, आई, वाई ये लेटर्स आए. ठीक है, अब आते हैं हम हार्ड सी की तरफ. जब इन लेटर्स को छोड़कर दूसरे लेटर्स जैसे ए, ओ, यू, एल, के एक्सेट्रा ये लेटर्स सी के फौरन बाद आ रहे हैं तब हम हार्ड सी प्रोनाउंस करेंगे, जैसे कप, कैंडी, कूल, कैट एक्सेट्रा. ठीक है, ये सिंपल सा एक्सप्लेनेशन था साउंड ऑफ सी के लिए, सॉफ्ट सी और हार्ड साउंड ऑफ सी. होप ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन टेक केयर.